हाय फ्रेंड्स, मैं महेश जीवन। ये यामा FZ वर्जन 2 है। इसके इंजन के आपको जल्दी से साउंड सुनाते हैं, किस तरह की साउंड आ रही है। देखिए फ्रेंड्स, आप खुद बताना कि इसकी साउंड कैसी है कमेंट में। ये देखिए, हम आइडल कर रहे हैं इसे। कितनी बेकार साउंड है, देखो फ्रेंड्स, बिल्कुल खड़क गई है इसका इंजन। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आपको पास से सुनाता हूँ फ्रेंड्स। इसका पिस्टन लूज हो रहा है, टाइमिंग चेन। चलिए फ्रेंड्स, अब जल्दी से हम इसे आपको खोल के दिखाते हैं कि इसमें क्या दिक्कत आ रही है। देखिए फ्रेंड्स, इसे खोल लिया है। अब चलिए जल्दी से इसे पूरा खोल के दिखाते हैं आपको कि इसके इंजन में क्या दिक्कत है। चलिए फ्रेंड्स, इसका हमने ऊपर का टापा खोल लिया है। अब आपको पहली प्रॉब्लम दिखाते हैं। इसमें पहली प्रॉब्लम क्या थी, ये देख रहे होंगे, ये टाइमिंग चेन है, ये लूज़ हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हिल रही है, दिख रहा होगा आपको ध्यान से। सॉरी, कैमरा थोड़ा फोकस नहीं कर पा रहा। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख गई होगी। पहली प्रॉब्लम तो हमारी इंजन की साउंड में ये थी, जो इंजन की साउंड को ख़राब करती है। अब आगे हम आपको हेड सिलेंडर खोल के दिखाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए वीडियो में बने रहिए फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये बाइक हमारी खुल गई है। इसका हेड हमने खोल लिया है। जल्दी से अब इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम आपको पिस्टन दिखाते हैं किस कंडीशन में हो रखा है पिस्टन। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत बुरी हालत है इसकी। ये देखिए कितना इसमें कार्बन आ गया है, देख रहे होंगे फ्रेंड्स। ये देखिए पिस्टन लूज है, इसी वजह से ये आवाज़ कर रही थी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये देखिए, ये लूज है। देखिए फ्रेंड्स, इसका सिलेंडर निकालते हैं। ये हम चैन गाइड निकाल लेते हैं, इसकी टाइमिंग चैन गाइड। ये सिलेंडर निकालते हैं। निकाल लेंगे फ्रेंड्स। हमने पूरी गाड़ी खोल ली। एक हमने फॉल्ट दिखाया था आपको टाइमिंग चैन, और दूसरी पिस्टन लूज़ है इसके सिलेंडर ब्लॉक किट में। तो एक और हमने फॉल्ट पकड़ा है फ्रेंड्स। क्लच हाउसिंग देखिए फ्रेंड्स, कैसे हिल रहा है, कितनी प्ले इसमें। फ्रेंड्स देखिए, ये गरारी नहीं हिल रही पीछे से। ये देखिए फ्रेंड्स, कहीं आप बोलो कि गरारी हिल रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी इसमें ज़्यादा प्ले है। ये देखिए, ये देख रहे हैं फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा इसमें प्ले है। इसकी रिपीटें कट गई हैं पीछे, इसके रिपीट होती है। इसको खोल के हम रिपेयर पे खराब पे कराएंगे। थैंक यू फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर, अगर नए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू फ्रेंड्स।